जय हिंद दोस्तों। आज हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे बात करने वाले हैं और टॉपिक ये है वाई हिकॉप्स, हिचकी क्यों आती है। तो सबसे पहली बात तो ये है कि हिचकी जो होती है एक नेचुरल फेनोमेना है। हिचकी तब आती है जब आप गर्म खाना खाते हैं, हिचकी तब आती है जब आप बहुत ज्यादा मिर्ची वाले भोजन को करते हैं, या हिचकी तब आती है जब आपका किडनी प्रॉपर वे में फंक्शन नहीं करता है, या हिचकी आपको तब आती है जब आपके शरीर के अंदर बहुत सारे एसिड और इंजाइम्स का निर्माण होता है। पहली बात तो ये है कि आप इस डायग्राम्स में ये देख रहे हैं कि आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम है, और इस रेस्पिरेटरी सिस्टम के ये जो नली है जिसको हम लोग कहते हैं ट्रैकिया, और ठीक इसी के पैरेलल हमारा क्या होता है, डाइजेस्टिव सिस्टम होता है। और डाइजेस्टिव सिस्टम के यहाँ पर ये जो नली होती है जिसको हम लोग कहते हैं ग्रास नली या ओसोफेगस। तो जहां पर ओसोफेगस यानी ग्रास नली और ट्रैकिया दोनों एक जगह पर जहां आपस से मिलती हैं, वहीं पर ये रचना होती है, स्ट्रक्चर होता है जिसको हम लोग कहते हैं एपिग्लोटिस। अब जब हम भोजन निगलते हैं तो एपिग्लोटिस क्या होता है, सांस नली को बंद कर देता है और भोजन हमारे ओसोफेगस में चला जाता है, ग्रास नली में चला जाता है। और जिस समय हम लोग सांस लेते हैं तो फिर वह एपिग्लोटिस क्या करता है, हमारे ओसोफेगस को बंद करता है और हमारा जो है कि श्वास नली खुल जाती है। तो ये अनैच्छिक क्रियाएं होती है, ये स्वतः जो है कि कंट्रोलिंग हमारे ब्रेन से होते रहता है। लेकिन पहली बात तो ये है कि आखिर हमें हिचकी आती क्यों है। तो जिस समय हम लोग गर्म खाना खाते हैं, तो गर्म खाना खाते हैं या मिर्ची युक्त खाना खाते हैं, तो उस दौरान गर्म खाना खाने की वजह से अंदर का टेम्परेचर बढ़ता है, और अंदर के टेम्परेचर बढ़ने की वजह से ये जो हमारा डायफ्राम है, जिसको हम लोग डायफ्राम कहते हैं, जो हमारे लंग्स को नीचे से सपोर्ट करता है, यह डायफ्राम क्या होता है, वह नीचे की ओर झुक जाता है। और नीचे की ओर झुकने के बाद हमारे स्टोमक के जो दीवार होती है, आमाशय की जो दीवार होती है, उससे टच करता है। तो जैसे ये नीचे की ओर झुकता है, उस दौरान अंदर जो है कि हवाओं का दबाव कम होता है। हवाओं का दबाव जब कम होता है तो ऊपर की हवाएं नीचे उसको भरने के लिए तेजी से आती हैं। अब हवाएं क्या होती है कि ऊपर से नीचे की ओर जब तेजी से उसको भरने के लिए नीचे आई, तो ये हवाएं यहां पर दबी हुई हैं। उस दौरान आपने क्या किया, आपने भोजन भी किया, भोजन आपके ग्रास नली में गया, लेकिन अब भोजन अभी आपको यहां पर है, तो भोजन ऊपर से नीचे की ओर दबाव डाल रहा है और नीचे की हवाएं बाहर की ओर निकलने की अब कोशिश कर रही है। क्योंकि डायफ्राम जब नीचे की ओर झुका हुआ था तो हवाएं नीचे आई थी, लेकिन जब डायफ्राम नीचे से ऊपर की ओर गया तो हवाओं को नीचे से ऊपर की ओर इसने प्रेशर दिया। अब ये अंदर की हवाएं जो है ऊपर की ओर निकलना चाह रही हैं और भोजन आप उसी समय निगल रहे हैं। तो ये दोनों जो है कि एक ही समय में घटनाएं होती हैं। तो ये अंदर की हवा बाहर निकलना चाहती है और बाहर की चीजें अंदर आना चाहती है।